आपने इंटरनेट पे ये ओरा फार्मिंग करने वाले लड़की की वीडियोस देखी ही होगी, पर जब नाव को थोड़े झटके लगने लगते हैं तो वो गिरने से बचने के लिए अपना सेंटर ऑफ मास को नीचे कर लेता है। और यही सेम फिजिक्स मेले में मिलने वाले इन टॉयज में एंड नोबिता की इस डरूमा डॉल में भी यूज होता है। देखो, ये डरूमा डॉल खास नहीं है, ये कितनी बार भी गिरे पर ये बिना रोए खुद उठ जाती है। और ये है फिजिक्स 11th की एनसीईआरटी जिसमें सेंटर ऑफ मास का टॉपिक मेंशन्ड है।